All right, so before we go ahead, let's have a very quick revision of what we have seen so far. So kal humne magnetism ye chapter start kiya tha, and as you remember, we are not going into the source of magnetism. Humko sirf basic properties dekhne hain magnetism ke, and we started with field lines. So magnetic field lines kya hote hain, we started with that. So as you remember, magnetic field lines, they start from north pole and end at south pole. They form closed loop, unlike electric field lines. Electric field lines, they start from positive charge and they end at negative charge, but they do not form loop like structure. So field lines, magnetic field lines, they form closed loop. Then if you remember, agar mujhe kisi bhi point pe direction of magnetic field nikalna hai, so we will draw tangent to that point, and tangent drawn at a point to magnetic field line will give direction of the magnetic field at that point. So point to point, direction of magnetic field will change, right? So jahan bhi find karna hoga, just draw tangent there. Then, if you remember, magnetic field lines do not intersect each other. Kyun? Agar intersect karte, to intersection ke point pe do tangents aayenge. मतलब मैग्नेटिक फील्ड के दो डायरेक्शन हो गए, सेम मैग्नेटिक फील्ड के दो डायरेक्शन हो नहीं सकते. दैट इज व्हाई मैग्नेटिक फील्ड लाइंस डू नॉट इंटरसेक्ट ईच अदर. एंड लास्ट पॉइंट वाज, अगर आपको याद होगा, किसी भी एक पॉइंट पे अगर आपको मैग्नेटिक फील्ड का स्ट्रेंथ फाइंड करना है, तो अगर वहां पे फील्ड लाइंस क्राउडेड है, तो इफ द फील्ड लाइंस आर क्राउडेड देन द फील्ड स्ट्रेंथ इज मोर, एंड इफ द फील्ड लाइंस आर वाइडली सेपरेटेड तो फील्ड स्ट्रेंथ इज लेस. फिर हमने देखा था कि व्हाट इज फ्लक्स. इफ यू रिमेम्बर व्हाट इज फ्लक्स, टोटल नंबर ऑफ मैग्नेटिक फील्ड लाइंस पासिंग नॉर्मली थ्रू अ गिवन एरिया. हमारे पास एक गिवन एरिया है, उस एरिया को कितने फील्ड लाइंस परपेंडिकुलरली पास हो रहे हैं, दैट इज फ्लक्स. और अगर मैग्नेटिक फील्ड गिवन एरिया को परपेंडिकुलर नहीं हुआ, तो पहले आप एरिया को वेक्टर ड्रॉ करोगे. एरिया पे आप एक नॉर्मल ड्रॉ करोगे, उसको बोलोगे एरिया वेक्टर. Then you will see what is the angle between area vector and magnetic field, that is theta. फिर आप इस magnetic field के दो components करते हो. एक होता है in the direction of A bar, मतलब normal to area, which is B cos theta, और दूसरा होता है B sin theta. लेकिन B sin theta हमारे काम का नहीं है in this case. तो ऐसे B cos theta, there are so many components. B cos theta कितने components हो? बहुत सारे components. बहुत सारे मतलब कितने, जितना area है उतने, क्योंकि हर एक point से, इस given area के हर एक point से B cos theta components आने वाले हैं. तो total flux क्या होगा? Total flux होगा B cos theta into area. अगर area small होगा, example, area अगर ds है, small area है, तो यहाँ भी क्या लिखोगे? ds. तो simple, right? तो what you will have is phi equal to b cos theta into a. So b cos theta into a is b bar dot a bar. So flux is b bar dot a bar. Or agar aapko yaad hoga, SI unit of flux was Weber. Similarly, from this equation, phi equal to b cos theta a, b is phi upon a cos theta. Phi is Weber, a is meter square. So Weber per meter square is SI unit of magnetic field. Isi ko aap bolte ho Tesla, right? And one Tesla is 10^4 Gauss. Then we went through basics of bar magnet. सबसे पहले you should remember कि bar magnet is like electric dipole. वहां पे plus और minus charge था, plus Q minus Q. यहाँ पे north and south pole है. North pole के strength को आप डिनोट करते हो प्लस क्यू एम से, और साउथ पोल के स्ट्रेंथ को डिनोट करते हो माइनस क्यू एम से. तो प्लस क्यू एम इज पोल स्ट्रेंथ ऑफ नॉर्थ पोल, एंड माइनस क्यू एम इज पोल स्ट्रेंथ ऑफ साउथ पोल. अ लाइन पासिंग थ्रू बोथ द पोल्स इज कॉल्ड एज मैग्नेटिक एक्सिस. अ लाइन परपेंडिकुलर टू मैग्नेटिक एक्सिस पासिंग थ्रू सेंटर ऑफ द मैग्नेट इज कॉल्ड एज इक्वेटर. द डिस्टेंस बिटवीन नॉर्थ पोल एंड साउथ पोल इज कॉल्ड एज मैग्नेटिक लेंथ. The actual length of the magnet is called as geometric length of the magnet. A plane containing equator is called as equatorial plane. तो ये जो equator है, वो जिस plane में होगा, मतलब ये basically screen के ही plane में आ गया. तो ये जिस plane में होगा, उसको उस plane को क्या बोलोगे?
equatorial plane. So this plane which contains equator is called as equatorial plane. Then हमने देखा था कि magnetic length is 5 by 6 of geometric length, या फिर geometric length is 6 by 5 of magnetic length. Then we have seen what is equatorial circle. तो अगर आप equatorial plane में center of the magnet से, ये magnet का center है, this is यहाँ पे एक magnet था, ये magnet का center है. अगर आप equatorial plane में मैग्नेट के सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पे, हर डायरेक्शन में इक्वल डिस्टेंस पे पॉइंट्स ले रहे हो, तो उसका जो लोकस होगा, लोकस मतलब सेट ऑफ पॉइंट्स, एंड दे सेटिस्फाई अ गिवन ज्योमेट्रिकल कंडीशन. तो यहाँ पे कंडीशन क्या है, सारे के सारे पॉइंट्स दे आर एट सेम डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर. सो द लोकस ऑफ ऑल द पॉइंट्स विच आर इक्विडिस्टेंट फ्रॉम द सेंटर ऑफ बार मैग्नेट इन इक्वेटोरियल प्लेन इज अ सर्कल. इसको क्या हुआ था, इक्वेटोरियल सर्कल. गुड, इतना आपको बेसिक्स पता होना चाहिए, एंड दिस इज व्हाट यू नो. नाउ गोइंग अहेड, अब व्हाट वी वांट टू डू इज, हमको फाइंड करना है व्हाट इज मैग्नेटिक फील्ड एट अ पॉइंट ऑन द एक्सिस ऑफ बार मैग्नेट, एंड व्हाट इज मैग्नेटिक फील्ड एट इक्वेटर ऑफ बार मैग्नेट. इससे पहले अगेन यू हैव टू गो बैक टू इलेक्ट्रिक डाइपोल. तो अगर आपको याद होगा, जो होना चाहिए वैसे नॉर्मली, हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल के केस में इलेक्ट्रिक एक्सिस पे एक पॉइंट लिया था पी, जिसका इलेक्ट्रिक डाइपोल के सेंटर से डिस्टेंस है आर. और आपको ऑलरेडी पता है सेंटर टू दिस इज एल एंड दैट साइड इज ऑल्सो एल. गुड, सो इफ यू रिमेंबर, इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू इलेक्ट्रिक डाइपोल एट अ पॉइंट ऑन द एक्सिस विच इज फार अवे, दैट इज व्हाई मैंने इतना बड़ा लाइन दिखाया, आई कुड हैव टेकन हियर ऑल्सो. फिर उसका फॉर्मूला अलग है, बट फार अवे पॉइंट का फॉर्मूला अलग है. तो फार अवे पॉइंट का जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो फॉर्मूला था, 1/4πε0 2π/r³ 2π होना चाहिए, 2 ऊपर होना चाहिए, 2π/r³. जस्ट टू चेक इफ द नोटेशन आर करेक्ट, नोटेशन हमने शायद p ही यूज किया था, तो व्हाटएवर इट इज, समझ लेना व्हाट इज p. What is P? कल भी बताया था. What is P? Electric dipole moment. Under which condition? Under the condition that R is very very greater than L. अगर ये नहीं लिखोगे तो ये formula नहीं लिख सकते. क्यों? क्योंकि अगर आपको याद होगा, होना चाहिए, General formula क्या था? General formula था 1/4πε0 2π/r² - l²² So this was general formula for electric field. कहाँ पे? At a point. कहाँ पे? On the axis. ये general formula है. इसी को अगर आप special conditions लिखते हो, special condition is R is very very greater compared to L. So logically speaking, R square minus L square is equal to R square. क्यों? मान लो, imagine R है 10 meter. What is 10 meter in centimeters? 1000. और L है 1 centimeter. तो 1000 का स्क्वायर मतलब 10^6 माइनस 1 का स्क्वायर 1. तो इट्स लाइक टेकिंग अ ड्रॉप आउट फ्रॉम ओशन, है ना, 10 लाख में से एक निकाल दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता. तो r² - l² इक्वल टू r². तो ये इक्वेशन कैसा बनेगा, ये आएगा e एक्सिस equal to 1/4πε0 2πr/r² का भी स्क्वायर, मतलब r⁴. और एक r और एक r कैंसिल करोगे तुम r³. तो यू शुड नो, क्योंकि जेई नीट में जब क्वेश्चन आते हैं ना, तो फिर डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज कर देते हैं, नहीं चलेगा, यू हैव टू चेक. अगर ऐसा बोला होगा r = 10 cm एंड l = 2 cm, फिर मैं यूज कर सकते हैं,
फिर आपको जनरल इक्वेशन ऊपर का वो यूज करना पड़ेगा। तो ठीक है, हम तो स्पेशल केस की बात करने वाले हैं, वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट स्पेशल केस। तो वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट दिस वन, व्हेन आर इज वेरी वेरी ग्रेटर देन एच। इलेक्ट्रिक फील्ड, किसका इलेक्ट्रिक फील्ड है, किसका इलेक्ट्रिक फील्ड है, किसका इलेक्ट्रिक फील्ड है, डाइपोल का इलेक्ट्रिक फील्ड है। कहां पे है, एक्सियल पॉइंट पे है। उस पॉइंट का डिस्टेंस सेंटर ऑफ डाइपोल से कितना है, बहुत ज्यादा है। दिस इज व्हाट यू नीड टू नो। सिमिलरली अगर हमारे पास इक्वेटर पे ऐसा पॉइंट होगा, इन केस इफ यू हैव अ पॉइंट पी डैश, अगेन दिस डिस्टेंस इज आर, अगेन इफ आर इज वेरी वेरी ग्रेटर देन एल, तो इक्वेटर पे इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू डाइपोल इज 1/4πε0 P by R cube। सिर्फ वहां पे 2 नहीं आता है। This is what you need to know. Now, हमें अब करना क्या है? We want to do the same for magnetic dipole, मतलब बार मैग्नेट। So, next topic is magnetic field. Magnetic field किसका? Of a bar magnet. Of a bar magnet. कहाँ पे? At a point. On the axis and on the equator. Good. So what you have in this case? आपके पास एक short bar magnet है. Short bar magnet अगर ये word आया ना तो समझ लेना this is the condition. Length is small. And then what you have is आपके पास एक long straight line है axis. This is axis of bar magnet. Dipole नहीं है तो किसका axis है? Bar magnet का axis है. Axis of bar magnet. And here you have equator of bar magnet. And यहाँ पे आप एक point ले रहे हो P और यहाँ पे एक point ले रहे हो P dash. इसका distance यहाँ पे है R, of course this is L and this is L. सिर्फ एक चीज है कि आपको हमेशा बताना पड़ेगा ये नॉर्थ पोल है, ये साउथ पोल है, this is south pole. Also ये जो डिस्टेंस है this is also R. तो अब क्या करोगे, हमको प्रूव नहीं करना, you don't have to derive anything. यहाँ डिराइव करना ही नहीं है आपको, आपको सिर्फ बोलना है We know that for a electric dipole, if R is very very greater than L, then electric field due to electric dipole at a point on the axis is given by 1/4πε0 2P by R cube. Similarly for bar magnet. शॉर्ट बार मैग्नेट, मैग्नेटिक फील्ड कहां फाइंड कर रहे हो, एट अ पॉइंट ऑन द एक्सिस इज ई एक्सिस, जगह पे डी एक्सिस, पी की जगह पे एम। अगर आपको याद होगा कल ही मैंने बताया था इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट की जगह पे मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, इतना ही डिफरेंस है। किसी बुक में स्मॉल एम बोला है, किसी बुक में इसी को बोला है म्यू। This mu is not refractive index, क्योंकि mu refractive index optics में होता है, हम लोग optics कर रहे हैं क्या? नहीं। So this is magnetic dipole moment. तो क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे mu, right? जैसे electric field vector है तो magnetic field भी vector है, right? Do you remember magnetic field का direction क्या था? नॉर्थ टू साउथ, पॉजिटिव टू नेगेटिव, वो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है। मैग्नेटिक फील्ड इज नॉर्थ टू साउथ, सही है? गुड, मतलब यू आर टेलिंग मी इट इज फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ दिस डायरेक्शन, राइट? डू यू रिमेम्बर इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन क्या था? डायपोल मोमेंट इलेक्ट्रिक नेगेटिव टू पॉजिटिव, तो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन क्या था? साउथ टू नॉर्थ।
मतलब ये डायरेक्शन है इसका म्यू बार का, और ये डायरेक्शन किसका है बी बार, दोनों अपोजिट है। यस नेगेटिव डन। तो दिस इज ऑल यू हैव टू से, हमको ये पता है इसलिए ये ऐसा आएगा। माइनस क्यों आएगा? बिकॉज डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज अपोजिट टू मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। सिमिलरली फॉर अ पॉइंट ऑन द इक्वेटर, इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू डायपोल इज गिवन बाय ई इक्वेटर इक्वल टू 1/4 pi epsilon 0 पी बाय आर क्यूब। देयरफॉर मैग्नेटिक फील्ड एट इक्वेटोरियल पॉइंट बी इक्वेटर P की जगह पे आएगा म्यू, तो इंस्टेड ऑफ P यू विल बी राइटिंग डाउन म्यू एंड अगेन विद अ माइनस साइन। नेगेटिव साइन इंडिकेट्स दैट द डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक फील्ड इज अपोजिट टू दैट ऑफ मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। क्लियर है यहां तक? अगर यहां तक क्लियर है तो फिर वी कैन गो अहेड विद नेक्स्ट टॉपिक। तो व्हाट यू शुड नो इज ये आ गया आपका वेक्टर फॉर्म। अगर आप मैग्नीट्यूड की बात करते तो मैग्नीट्यूड में आप माइनस साइन लिखते नहीं हो, राइट? ओके। और यहां पे भी मैग्नीट्यूड की बात करते हो तो यहां पे आप माइनस साइन लिखते नहीं हो। सिर्फ एक छोटा सा करेक्शन है, दैट इज व्हाई आई वाज आस्किंग यू सही है कि नहीं। सब बोल रहे हो सही है, तो ठीक है सही है तो सही है, पर ये सही नहीं है। Why it is not correct? Do you remember what is epsilon zero by the way? Permittivity of what? अरे permittivity किसका? Free space का। What do you understand by permittivity by the way? What is the meaning of permittivity? Permittivity का मतलब क्या? Yes. मतलब एक मीडियम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को पास कितना पास देता है, उसको अपोज करता है या उसको सपोर्ट करता है। मतलब इन शॉर्ट हाउ मच डज इट अलाउ फॉर इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस टू पास थ्रू दैट मीडियम, किसको? इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस को, राइट? हम यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन की बात कर रहे हैं क्या? नहीं, तो एप्सिलॉन जीरो नहीं आएगा, तो यहां पे आएगा परमियाबिलिटी। हाउ मच डज अ मीडियम सपोर्ट मैग्नेटिक फील्ड लाइंस टू पास थ्रू इट, परमियाबिलिटी म्यू जीरो। इसके लिए मैं म्यू यूज नहीं कर रहा था क्योंकि ये म्यू मतलब डायपोल मोमेंट है और ये म्यू जीरो मतलब परमियाबिलिटी है। तो अभी आप याद रखना, कंफ्यूज मत होना, मैं तो बोला कि ये भी म्यू यो भी म्यू, तो दिस म्यू जीरो इज परमियाबिलिटी ऑफ फ्री स्पेस, दैट इज अ कॉन्स्टेंट क्वांटिटी, एंड म्यू बार इज मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। तो इफ इट इज कंफ्यूजिंग यू, कोई इश्यू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, वी विल राइट डाउन एम इफ इट कंफ्यूजेस यू, अदरवाइज दैट्स ओके, गुड। तो ये एम एम लिख दो, म्यू जीरो एम म्यू जीरो, तो ये आ जाएगा म्यू जीरो 4 pi। इप्सिलॉन जीरो हटाना है, आई नो कि इप्सिलॉन जीरो यहां पर नहीं लिखना है, गुड क्लियर अप? तो डू यू रिमेंबर इफ आई आस्क यू, वेट, इफ आई आस्क यू व्हाट इज इलेक्ट्रिक फील्ड ऑन द एक्सिस एट अ वेरी लार्ज डिस्टेंस, इलेक्ट्रिक फील्ड ऑफ डायपोल 1/4 pi epsilon 0 टू पी बाय आर क्यूब, व्हाट इज मैग्नेटिक फील्ड म्यू जीरो बाय 4 pi 2m बाय आर क्यूब। On the equatorial line, what is electric field of a dipole? 1/4 pi epsilon 0 P by R cube. What is magnetic field? Mu 0 by 4 pi M by R cube. Very good. Good. Up. Now, if you know this much, ये तो आपको derive करना ही नहीं, ये आपको सिर्फ बताना है, ऐसा था electric field, इसलिए ऐसा है magnetic field. Done. What if मेरे पास अगर एक बार मैग्नेट है और आपको ऑलरेडी पता है यहां पे दिस इज मैग्नेटिक एक्सिस, दिस इज इक्वेटर, व्हाट इफ
हमारे पास एक आर्बिट्री पॉइंट है, आर्बिट्री मतलब रैंडम पॉइंट. सो इफ आई हैव अ आर्बिट्री पॉइंट सम पॉइंट ओवर हियर पी, ना वो एक्सिस पे है ना वो इक्वेटर पे है, और हमको फाइंड करना है व्हाट इज द मैग्नेटिक फील्ड एट दिस पॉइंट. सो नेक्स्ट टॉपिक इज मैग्नेटिक फील्ड. किसका है? बार मैग्नेट का. ड्यू टू अ बार मैग्नेट, ड्यू टू अ बार मैग्नेट एट एनी आर्बिट्री पॉइंट. नाउ क्वेश्चन इज कि कैसे करेंगे, हाउ टू फाइंड दिस आउट. देयर आर टू मेथड्स, एक है डेरिवेशन, दूसरा है ये जो हमने सीखा इसी का यूज करना. तो हम दूसरा मेथड देखने वाले हैं. हमें इक्वेटर और एक्सियल मैग्नेटिक फील्ड पता है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं यहाँ पे लूंगा साउथ पोल, इंटेंशनली उल्टा रखा है, इंटेंशनली उल्टा रखा है. यहाँ पे रखूंगा मैं नॉर्थ पोल. ये है आपके पास माइनस क्यू एम, ये है प्लस क्यू एम. अब वट वी विल डू इज बिकॉज वी नो डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक डाइपोल मोमेंट इज फ्रॉम साउथ टू नॉर्थ, इसलिए उल्टा रखा है. तो डायरेक्शन है मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट का एन बार. अब एक काम करेंगे, वी विल ड्रॉ अ लाइन फ्रॉम द सेंटर ऑफ द मैग्नेट टू द पॉइंट वेयर यू वांट टू फाइंड आउट व्हाट इज मैग्नेटिक फील्ड. तो ड्रॉ अ लाइन फ्रॉम द पॉइंट टू सेंटर ऑफ द बार मैग्नेट. ओके जस्ट अ मिनट, गुड. ऐसा है, लेट थीटा बी द एंगल बिटवीन द लाइन जॉइनिंग सेंटर ऑफ बार मैग्नेट एंड पॉइंट पी विथ रिस्पेक्ट टू मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट. राइट, सी व्हाट वी कैन डू इज, हमें तो पता है एक्सिस पे कितना मैग्नेटिक फील्ड और इक्वेटर पे कितना. ये पॉइंट ना एक्सिस पे है ना इक्वेटर पे है. तो हम क्या करेंगे, हम एक काम कर सकते हैं, पहले हम एक्सिस का फॉर्मूला लिख देते हैं क्योंकि हमको पता है. राइट, अब एज यू नो ये जो एम बार है ये वेक्टर है और एक एंगल भी बना है. तो व्हाट यू कैन डू इज आप कंपोनेंट्स कर सकते हो. What you can do is you can split M का एक component जाएगा यहाँ पे. I will use some other color to show that. तो ये आ गया एक component. M का कौन सा component? Cos. क्यों cos? क्योंकि ये adjacent है. तो ये है M cos theta. Right? और आपको पता होना चाहिए कि M cos को perpendicular होता है sin. तो ये आ गया आपका M sin theta. बट एक्सियल लाइन पे मैग्नेटिक फील्ड था म्यू जीरो बाय फोर पाई टू एम बाय आर क्यूब. हमारे पास जो पॉइंट है वो एक्सियल नहीं है, लेकिन वो कहां पे है? एम कॉस थीटा के डायरेक्शन में है. बट क्या हमने क्या किया, हमने एम कॉस थीटा को एक्सिस बना लिया. पहले एक्सिस कौन था? एम के डायरेक्शन में था. था क्या एम के डायरेक्शन में एक्सिस? यस. और हमारे पास ये पॉइंट है पी जो एक्सिस पे भी नहीं है इक्वेटर पे भी नहीं है. हमने क्या किया, कोई बात नहीं, हमने कंपोनेंट्स कर दिए एम कॉस थीटा. बोल दिया कि चलो ठीक है एम नहीं तो एम कॉस थीटा ही सही. राइट, हमारा काम होता है ना, डन. फिजिकली करेक्ट है, यस, गुड. तो वेल बाय द वे इक्वेटर, इक्वेटर पे कितना था? 0/4πm/r³. एक्सिस और इक्वेटर आर दे परपेंडिकुलर? यस. एम कॉस थीटा एम साइन थीटा आर दे परपेंडिकुलर? हो गया. राइट, ओके. कौन से पॉइंट पे फाइंड करना था? पी पॉइंट पे. देन पी पॉइंट पे आपको फाइंड करना था व्हाट इज मैग्नेटिक फील्ड. देन डू यू रिमेंबर डायरेक्शन? डायरेक्शन, डायरेक्शन यार बताओ, डायरेक्शन मैंने
अपोजिट, अपोजिट टू मैग्नेटिक, अपोजिट टू मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट. व्हाट इज डायरेक्शन ऑफ मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट? साउथ टू नॉर्थ, राइट. तो एक्सिस की जब बात करोगे तो डायरेक्शन कहां दिखाओगे? यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग माई क्वेश्चन, व्हाट आई एम सेइंग. एनीवेज हमने यहां पे बी एक्सिस निकाला, एक्सिस पे तो पॉइंट था नहीं, तो हमने क्या किया, हमने एम कॉस थीटा ही ले लिया, क्योंकि नाउ एम कॉस थीटा विल एक्ट एज एक्सिस, इसलिए हम फॉर्मूला लिख पाए. तो इन दिस केस इफ यू वांट टू फाइंड आउट व्हाट इज बी, और मैंने आपको बता दिया यहां पे, मैंने क्या बताया है, एम कॉस थीटा और एम साइन थीटा, मतलब बी एक्सिस और बी इक्वेटर, दे आर परपेंडिक्यूलर. एग्जैक्टली, डू यू रिमेंबर, अगर हमारे पास दो परपेंडिकुलर वेक्टर्स हो तो व्हाट इज द रिजल्टेंट ऑफ टू परपेंडिकुलर वेक्टर्स? रिजल्टेंट ऑफ टू वेक्टर्स ए बार एंड बी बार, क्या अभी इनका मेथड अलग होगा? तो डू नॉट टेल मी कि इनका मेथड अलग है, तो है अलग. मैं मेरे मेथड से बताऊंगा. ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी कॉस थीटा का रूट, जिनको नहीं पता उनके लिए बता देता हूं. You have a vector a bar, you have a vector b bar. सबसे पहले अगर दोनों में एंगल थीटा है तो फर्स्ट थिंग इज कि रिजल्टेंट इज अलोंग द डायगोनल, ये पता होना चाहिए. ये r bar है और r bar का मैग्नीट्यूड होता है अंडर रूट ऑफ पहले वेक्टर का स्क्वायर प्लस दूसरे वेक्टर का स्क्वायर प्लस टू ए बी cos theta. If the second vector happens to be perpendicular, मतलब theta is 90. What is cos 90? Zero. Excellent. तो cos 90 zero, मतलब ये तो गया यहाँ से. Good. तो a square plus b square का root. और उस केस में what you will have is आपको ऐसा कुछ मिलेगा perpendicular. And this will go here. So it will be diagonal along the diagonal of this rectangle whose sides are A and B. यही concept मैं आपको यहां पर apply करने के लिए बोल रहा हूं. Axis along the axis, magnetic field का along the axis का डायरेक्शन क्या होगा? अलोंग द एक्सिस. तो डायरेक्शन क्या होगा? अलोंग द एक्सिस, मतलब ये है डायरेक्शन. इसका डायरेक्शन बी एक्सिस का, बी एक्सिस का डायरेक्शन. बी इक्वेटर, बी इक्वेटर कहां है? यहां पे है, राइट, करेक्ट. लेकिन हमारे इक्वेशन में याद होगा तो माइनस साइन आया था. माइनस मतलब कहां जाएगा? और ये भी नहीं समझ में आया तो ये तो समझेगा पक्का 100%. एक्सिस और इक्वेटर में कितना एंगल है? एक्सिस से इक्वेटर 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज है. कि क्लॉकवाइज था? एक्सिस से इक्वेटर 90, तो कहां जाएगा? इधर नीचे नहीं, राइट. तो यू विल हैव यहां पे यू विल हैव बी इक्वेटर, नहीं तो यहां दिखा देते थे ना? एक्सिस से इक्वेटर 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज है. एक्सिस से इक्वेटर 90 डिग्री पे एंटी क्लॉकवाइज है. इन दोनों का रिजल्टेंट कहां जाएगा? यहां पे अलोंग द डायगोनल ऑफ बी एक्सिस एंड बी इक्वेटर. ये आ गया फाइनल आपका बी. और अभी अभी बताया था मैंने, आप लोगों ने बताया, इफ टू वेक्टर्स आर परपेंडिकुलर व्हाट इज रिजल्टेंट? तो बी एक्सिस और बी इक्वेटर बोथ आर परपेंडिकुलर, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या आएगा? बी एक्सिस स्क्वायर प्लस बी इक्वेटर स्क्वायर अंडर रूट ऑफ बी एक्सिस का स्क्वायर. ये है बी एक्सिस, दिस वन, और इसका स्क्वायर प्लस बी इक्वेटर, दिस इज बी इक्वेटर और इसका
स्क्वायर, इसका स्क्वायर आ गया, देन बट क्या क्या कॉमन है, 0/4πm/r, बाहर बाहर कॉमन को बाहर निकालो, b इक्वल टू अंडर रूट ऑफ म्यू 0/4πm/r³ का स्क्वायर कॉमन, पहली टर्म में बचा 2 cos थीटा का स्क्वायर, दूसरे में बचा साइन थीटा का स्क्वायर, ये स्क्वायर रूट से बाहर निकाला तो स्क्वायर रूट और स्क्वायर कैंसिल, तो म्यू 0/4πm/r³ अंडर रूट ऑफ 2 का स्क्वायर 4, कॉस का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा प्लस साइन स्क्वायर थीटा। अब इसी को आप ऐसा लिख सकते हो, 4 cos² θ, इसको लिखता हूं 3+1, क्यों, क्योंकि cos² + sin² is 1, तो यही फॉर्मूला आपको मिल जाएगा, रिमूव एंड रिमूव यू हैव 1। आ गया आपका फाइनल फॉर्मूला फॉर मैग्नेटिक फील्ड एट एनी, ये याद रखना, एट एनी आर्बिट्री पॉइंट, एनी मतलब एनी, एनी मतलब एक्सिस पे भी हो सकता है, इक्वेटर पे भी हो सकता है, था नहीं लेकिन हो सकता है। अब पता कैसे लगेगा कि जो हमने किया है वो सही है कि नहीं, सी लुक, अगर यही पी पॉइंट यहां होने की जगह पे यहां पे होता, एंगल कितना है, 0, वेरी गुड, 0 एंगल मतलब पॉइंट ऑन द एक्सिस, और पॉइंट ऑन द एक्सिस के लिए हमने ऑलरेडी फाइंड करके रखा है, राइट, तो पुट थीटा इक्वल टू 0, व्हाट इज कॉस 0, 1, उसका स्क्वायर 1, 3 × 1 = 3 + 1 = 4, 4 का रूट 2, आ गया इधर ऊपर 2, यस, मतलब फॉर्मूला सही है, राइट। अब इक्वेटर पे होता, होता यहां होता 90, व्हाट इज कॉस 90, 0, 3 × 0 = 0, प्लस 1, 1 का रूट 1, तो ऊपर से एम है दिस वन, करेक्ट, तो आपने जो फॉर्मूला डिराइव किया वो करेक्ट है, तो दिस इज व्हाट यू हैव टू डू। मैं एक बार वापस रिपीट कर देता हूं, सी ऑफ कोर्स जरूरी नहीं है कि आपको यही अप्रोच यूज करना है, दिस वन मोर मेथड, बट दिस इज इजी, क्योंकि हमको ऑलरेडी एक्सियल मैग्नेटिक फील्ड, इक्वेटोरियल मैग्नेटिक फील्ड दोनों का फॉर्मूला पता था, क्योंकि इलेक्ट्रिक का पता था। मैंने आपको कल भी बताया था कि इलेक्ट्रोस्टैटिक्स और मैग्नेटोस्टैटिक्स मतलब मैग्नेटिज्म, दे आर वेरी सिमिलर, तो एक पता है तो दूसरा पता ही है, बाय डिफॉल्ट पता है, तो यू नो दिस, ठीक है, यूज करो। एक आर्बिट्री पॉइंट था, आता आर्बिट्री, हमने एक्सिस पे बना लिया, कैसे, हमने बोला ठीक है हम एम नहीं लेंगे, हम एम कॉस थीटा लेंगे, क्योंकि एम कॉस थीटा लिया तो ये जो लाइन है दिस बिकम्स एक्सिस, फिर अगर एक्सिस है तो एक्सिस का फॉर्मूला यूज करेंगे, सिर्फ एक्स्ट्रा कॉस थीटा लिखा जाएगा, राइट, और एक्सिस और इक्वेटर दे आर परपेंडिकुलर, राइट, तो इक्वेटर के मैग्नेटिक फील्ड के इक्वेशन में सिर्फ लिखोगे साइन थीटा, फिर व्हाट डू यू सी, अरे बट बी इक्वेटर और बी एक्सिस, क्योंकि एक्सिस और इक्वेटर परपेंडिकुलर है, तो बी इक्वेटर एंड बी एक्सिस आर आल्सो परपेंडिकुलर, तो इसका मतलब रिजल्टेंट जो होगा वो होगा अलोंग द डायगोनल, तो बाय यूजिंग बेसिक वेक्टर्स रिजल्टेंट ऑफ टू वेक्टर्स इज अंडर रूट ऑफ a² + b² इफ द टू वेक्टर्स आर परपेंडिकुलर, तो bx² + b² सॉल्व करो, यू गेट दिस फॉर्मूला। वन लास्ट थिंग, इफ दिस एंगल हैपेंस टू बी अल्फा, और अगर आपको पूछा होगा व्हाट इज द एंगल मेड बाय मैग्नेटिक फील्ड, तो ये पता होना चाहिए, इस वेक्टर को यहां शिफ्ट कर सकते हो, एंड व्हाट इज टैन अल्फा अपोजिट साइड, अगर इस वेक्टर को मैं शिफ्ट करता तो यहां पे दिखता, तो अल्फा का अपोजिट क्या होता, बी इक्वेटर, और एडजेसेंट क्या होता, बी एक्सिस, व्हाट इज बी इक्वेटर, फोर बाय एम साइन थीटा अपॉन आर क्यूब,
Similarly, upon B axis का mu zero upon 4 by 2m cos theta by r cube. Cancel, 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 cancel and cancel. So tan alpha is sine by cos tan theta by 2. Okay, relation मिल गया आपको tan alpha is tan theta by 2. Right? Good. Done. So, one last topic for today is comparison. क्योंकि अभी तक हमने इलेक्ट्रिक डाइपोल और मैग्नेटिक डाइपोल ये दोनों के अलग अलग पैरामीटर्स देखे, तो नाउ इट इज टाइम फॉर अस टू मेक अ टेबल एंड कंपेयर. तो एक काम करेंगे, वी विल टेक फर्स्ट ऑफ ऑल फिजिकल क्वांटिटी, उसका इलेक्ट्रोस्टैटिक एनालॉग, मतलब उसका इलेक्ट्रोस्टैटिक में क्या फॉर्मूला बनता है वो, और फिर मैग्नेटिज्म में क्या फॉर्मूला बनता है वो दोनों देखेंगे. तो व्हाट वी विल डू इज फिजिकल क्वांटिटी इलेक्ट्रोस्टैटिक एंड मैग्नेटिज्म. सबसे पहला क्वांटिटी इलेक्ट्रोस्टैटिक में इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करते हो, मैग्नेटोस्टैटिक में तो पहला क्वांटिटी है फील्ड. यहां पे इलेक्ट्रिक फील्ड डिनोटेड बाय ए बार, यहां पे मैग्नेटिक फील्ड डिनोटेड बाय बी बार. दूसरा है कॉन्स्टेंट, यहाँ पे 1 अपॉन 4 पाई एप्सिलॉन 0, यहाँ पे म्यू 0 अपॉन 4 पाई. ये SI यूनिट है, याद रखना. CGS यूनिट में ये 1 होता है, म्यू 0 बाय 4 पाई, ये SI यूनिट है. अगर आपको याद होगा तो 9 × 10⁻⁹ और ये है 10⁻⁻⁷. तो म्यू 0 बाय 4 पाई की वैल्यू कितनी होती है, 10⁻⁷. ओके, एग्जाम में याद नहीं आता ये, क्योंकि क्लास में ध्यान नहीं होता है, तो याद रहना चाहिए. गुड, देन नेक्स्ट क्वांटिटी क्या कंपेयर किया था हमने, कल किया था कुछ कंपेयर, क्या बोलते हैं इसको, डायपोल मोमेंट. इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट इज पी बार क्यू इंटू 12 बार. यहां पे है एम बार विच इज pole strength into 12 bar. Direction is from negative to positive. Direction is from south to north. Good. Then, और क्या compare किया था? Axial field, equatorial field. ठीक है, वो भी करते हैं, but wait a minute. Force. Do you remember electric field का force होता है F equal to चार्ज इंटू ई बार, और मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स होता है पोल स्ट्रेंथ इंटू बी बार. देन व्हाट एल्स यू कैन कंपेयर, एनर्जी. डू रिमेंबर व्हाट इज द एनर्जी स्टोर्ड इन इलेक्ट्रिक फील्ड, या फिर फील्ड से ज्यादा बेटर है डाइपोल. डू यू रिमेंबर व्हाट वाज द पोटेंशियल एनर्जी ऑफ डाइपोल, इलेक्ट्रिक डाइपोल, याद है क्या? नहीं याद, नहीं ठीक है, डजंट मैटर, वी विल रिवाइज. हमारे पास था एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड. आपको याद होना चाहिए व्हाट इज द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड. डायरेक्शन बताओ, पॉजिटिव टू नेगेटिव, ये इलेक्ट्रिक फील्ड है. देन यू हैव डाइपोल, ये है नेगेटिव चार्ज, ये है पॉजिटिव चार्ज. पॉजिटिव चार्ज पे एक फोर्स लगेगा टुवर्ड्स इन द डायरेक्शन ऑफ द फील्ड, नेगेटिव चार्ज पे लगेगा अपोजिट टू डायरेक्शन ऑफ फील्ड, राइट? एंड बिकॉज ऑफ दिस, एंड वेल बाय द वे, व्हाट वाज द डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट,
मतलब ये जो येलो कलर का लाइन ड्रॉ कर रहा हूं मैं, दिस इज इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट का डायरेक्शन. सो द एंगल बिटवीन इलेक्ट्रिक डायपोल मोमेंट एंड इलेक्ट्रिक फील्ड इज थीटा. अब होगा क्या, व्हेन यू हैव टू फोर्सेस इक्वल बट अपोजिट एक्टिंग एट टू डिफरेंट पॉइंट्स, दे टेंड टू रोटेट. क्या करेगा ये प्लस क्यू को वहां खींचेगा, ये माइनस क्यू को यहां खींचेगा, मतलब क्या होगा, रोटेशन होगा. तो मान लो कि रोटेशन होके ये ऐसा बन गया. कैसा बन गया रोटेशन होके, रोटेशन होके यू हैव समथिंग लाइक दिस, ऐसा रोटेशन हो गया और फाइनल एंगल हो गया थीटा जीरो. ये किसने किया, नेचुरली ऑकरिंग टॉर्क, क्योंकि रोटेशन मतलब टॉर्क, सही है, राइट. अब हमको इसको वापस से इनिशियल पोजीशन पे लेके जाना है, मतलब वापस से इसको थीटा जीरो से कहां ले जाना है, थीटा पे. वर्क डन होगा, क्यों होगा, क्योंकि हम एक्सटर्नल टॉर्क अप्लाई करेंगे. ये तो नेचुरल टॉर्क था ना, फिर हमको वापस से उसको ओरिजिनल पोजीशन पे लेके जाना है. तो हम लोग क्या करेंगे, एक्सटर्नली टॉर्क अप्लाई करेंगे, मतलब एक फोर्स यहां लगा देंगे, एक फोर्स यहां लगा देंगे, ऐसा हम लोग फोर्स अप्लाई करने वाले हैं. तो ये क्या करेगा, ये उसको काउंटर करेगा, मतलब उसको उल्टे डायरेक्शन में रोटेट करेगा. टॉर्क क्या था, एक्सटर्नल था, तो वर्क डन होगा, क्योंकि हमने एक्सटर्नली टॉर्क अप्लाई किया है तो वर्क डन होना चाहिए, तो देयर इज वर्क डन. तो अगर आपको याद है, नहीं याद है तो खुद को रिवाइज तो करना पड़ेगा ये, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू स्टेप्स. वर्क डन टू रोटेट a dipole from angle theta 0 to angle theta is external torque as a function of theta d theta. लेकिन मैंने बताया था कि जितना external torque उतना ही internal torque, मतलब natural torque, क्योंकि ज्यादा rotate हो जाएगा नहीं तो. और ये तो पता ही है, ये PE sin theta होता है, क्योंकि ये P bar cross E bar होता है torque, PE sin theta. Substitute integration theta 0 to theta, torque external is P E sine theta d theta, E constant sine theta d theta. You should know integration of sine theta is माइनस कॉस थीटा फ्रॉम थीटा जीरो टू थीटा. फिर अगर नेगेटिव साइन नहीं चाहिए तो जो मुझे नहीं चाहिए इसको मैं हटाऊंगा, तो लिमिट्स को इंटरचेंज करना पड़ता है. इसको आप लिखते हो पीई कॉस ऑफ अपर लिमिट माइनस कॉस ऑफ लोअर लिमिट. अगर इनिशियल एंगल, अगर इनिशियली डायपोल ऐसा होता तो इनिशियल एंगल थीटा जीरो कितना है, 90. अगर होता तो, होता तो कॉस ऑफ 90 कितना, तो क्या आएगा, पीई जीरो माइनस कॉस थीटा, तो माइनस पीई कॉस थीटा. व्हाट इज ए बार डॉट बी बार, तो पीई कॉस थीटा मतलब क्या आएगा, पी बार डॉट. तो आ गए यहां पे, और ये वर्क डन हुआ ना, वर्क डन इज अ फॉर्म ऑफ एनर्जी विच कैन नीदर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड, स्टोर्ड इन द फॉर्म ऑफ पोटेंशियल एनर्जी. तो यू विल बी राइटिंग डाउन हियर एज एनर्जी स्टोर्ड इन इलेक्ट्रिक डाइपोल इज इक्वल टू माइनस पी बार डॉट पी बार. सिमिलरली एनर्जी स्टोर्ड इन मैग्नेटिक डाइपोल इज पी की जगह पे एम माइनस एम बार डॉट बी. अब फिर आप एक्चुअल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड, इक्वेटोरियल पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड, एक्चुअल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड और इक्वेटोरियल पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड को कंपेयर कर सकते हो. तो दिस आर फ्यू कंपैरिजंस दैट यू शुड नो. गुड, सो दैट्स इट फॉर टुडे.